खुदा जिसे चाहता है उसके दिल में अपनी इबादत की मोहब्बत डालता है। हदीस जो मैंने आपकी खिदमत में पेश की कि परवरदिगार कहता है कि जो मेरी रजा अमल पर राजी हो जाए मैं उसे 3 चीजें देता हूं। पहला शुक्र बगैर नादानी के, दूसरा जिक्र जिसे वो भूलता नहीं है, तीसरी चीज खुदा कहता है कि मैं उसे अपनी मोहब्बत चखाता हूं ताकि वो दुनिया की मोहब्बतों को भूल जाता है। यानी जिसे खुदा की मोहब्बत मिल जाए उसे दूसरी मोहब्बतें दुनिया की क्या करेंगी।